नाम धर्मवीर सिंह पुत्र हरदेव सिंह, जिला मुक्तसर, तहसील गिद्दड़वा, पिंड दोदा दा रहन वाला हाँ। मैं मक्खी पालक का काम करता हाँ। ये 2001 तो कर रहा। यूनीवर्सिटी गया सी 1998 च ट्रेनिंग लैन लई खुंबां दी ट्रेनिंग लैके नाल उत्थे मधु पालक की ट्रेनिंग चल रही सी। उदों फिर उत्थे ट्रेनिंग लाई। उस तो 2 साल बाद शहद का रेट भी काफ़ी आ गया सीगा। उदों मैं 9 बक्से लैके काम चलाया सी। मैं 9 तो काम स्टार्ट किया सीगा ते मेरे कोले करीब हुण 150 चली जांदा ते 80 डब्बे वेचे मैं पिंड धूड़कोट दे बंदिआं नूं ऐतकी ते 150 दे लमसम मैं रखदा बक्सा 50-60 हर साल वेचदे ने। ਅਸੀਂ ਜਾਂ ਤਾਂ ਸਲਫਰ ਨਾ ਕਰਦੇ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ, ਹੁਣ ਫਾਰਮਿਕ ਐਸਿਡ ਲਾਉਣੇ ਆ ਇਕੱਲੀ। ਸਭ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਉਹ ਐਤਕੀ ਵਰਤ ਕੇ ਦੇਖਾਂਗੇ, ਪਰ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਐਤਕੀ ਰੱਬ ਦੀ ਮਿਹਰ ਆ, ਕੋਈ ਐਡੀ ਖਾਸ ਬਿਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਦੀ ਸਫਾਈ ਸਫੂਈ ਰੱਖੀ ਦੀ ਹੈ 4-5 ਵਾਰੀ ਸਾਲ 'ਚ ਸਫਾਈ ਕਰ ਦਈਦੀ ਹੈ। ਸੀਜ਼ਨ ਚੱਲਦੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਵਿਚਾਲੇ ਕਰ ਦਈਦੀ ਹੈ। ਸਫਾਈ ਨਾਲ ਹੀ ਬਹੁਤ ਫਰਕ। शहद 5-4 जने लग के मशीन नाल शहद कढ़ लेने। शहद बाल्टियां च पा के उत्थे ही रख दईदा तंबू च जिथे फार्म लग्या होवे। उत्थों कंपनी वाले आउंदे आ, वो लै जांदे आ। कोई घरे सेल करना होवे तां वो विचों रख लईदा कोई 2-4 टीन। मैं उन्हां नूं यही प्रेरित करदा भी कोई भी काम आ उहनूं किरां छोटा वड्डा ना समझो, उहनूं करो जरूर। नफ़ा नुकसान होना गांह दीआं गल्लां। ਜਦੋਂ मैं मक्खी का काम कीता सीगा शुरू च मक्खी मेरी भी मर जाती सी। ना ही तो उदों नॉलेज सी आप नूं इन्नी ज़्यादा ट्रेनिंग करके आए नूं भी साल हो गया सी मैनूं, ते ना ही कोई नेड़े कोई सुविधा सी भी जिहदे कोले बंदा लिया। हुण जे 2 डब्बे भी थुड़ जाने तां दराहे जाना पैंदा सीगा जां किते दूर नेड़े किसी फार्म वाले कोलों लियाउणा पैंदा। हुण तां किसे नूं लोड़ आ तां अगला फोन करदा, लंघदा टपदा बस ते रख दिंदा। तकरीबन आपदे नाल दे पिंडां चों मिल भी जांदी चीज़, कोई एडी दिक्कत वाली गल नहीं गी। तो काम करो, काम करना तो बंदे दा आपदा सुभाਅ। जे बंदा करूगा काम तो ओहदी गां मालक ने आपे ही उहदे च वाधा पाउणा। जे काम करांगे, काम कई वारी की 10 बक्से लै लैंदा बंदा, लैके मुड़ के छड्ड दिंदा, मुड़ के निगाह नहीं रखदा, फिर उस चीज़ का कुछ नहीं गई। ये आए भी काम करना तो चज ना करे बंदा ही, आपदा पूरी गौर रखे, कोई संग शर्म वाली गल नहीं इस ते जे थोड़ा सहत आ तो वो बंदा पिंड च लोकल सेल कर सकदा। भांडे दे विच एक भांडा रख के गर्म पानी च ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, गर्म पानी पा लेने एक टब च, ਉਹਦੇ 'ਚ गर्म स्टील का भांडा वधिया क्वालिटी का लैके ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ फिर प्रोसैस करते हैं। फिर किसी लीड़े ना कोई चंगे ना संग। अपने बठिंडियों मुक्तसरों फरीदकोट सारी ट्रेनिंग होंदी है। लुधियाने जा सकदा बंदा, जिहड़ा नेड़े पैंदा उत्थे कर लो। हफ्ते दी ट्रेनिंग होंदी है जी, हफ्ता 15 5 दिन दी। ओके, धन्नवाद।